हेलो, गुड मॉर्निंग चिल्ड्रंस। नाउ वेलकम बैक टू बचपन CSVR स्कूल। अब हम रीड करेंगे ई साउंड के सम 3 डिजिट। ओके, अब देखो यहाँ ये 4 डिजिट के भी वर्ड्स बनेंगे। ओके, आपने जैसे 3 डिजिट के राइट किए थे, अब हम राइट करेंगे 4 डिजिट के। ये देखो, ये है हमारा डबल ई। स्पीक करो ई। ठीक है, अब देखो यहाँ हमने ओनली ऐड किया J एंड P, तो देखो अब इसका वर्ड बनेगा। स्पीक करें, JEEP, JEEP, जीप। साउंड किसका आ रहा है इसमें? लॉन्ग ईप, जीप। ओनली J एंड P ऐड किया हमने, तो क्या वर्ड बना हमारा? जीप। स्पीक किया, और सबसे लॉन्ग साउंड किसका आ रहा है? ई का साउंड आ रहा है, जीप, ईप आ रहा है। सेम ऐसे ही सेकंड एग्जांपल है, W ऐड किया एंड K, तो WEEK, वीक। वीक चेक किया आपने? साउंड कैसा आ रहा है? ई का लॉन्ग साउंड आ रहा है ना, वीक। जीप आ रहा है, वीक जीप। किसका साउंड आ रहा है? ई, लॉन्ग साउंड आ रहा है ना, ई। ओके, सेम ऐसे ही मीक। ओके, MWK, मीक। SWD, सीड। स्पीक करो, SWD, सीड। आया साउंड? वर्ड्स बने हमारे, कितने सारे वर्ड्स बने? जीप, वीक, मीक, सीड, वर्ड बने। और इसमें साउंड कैसा आ रहा है हमारा? ई, लॉन्ग साउंड, ई, डबल ई साउंड, ई आ रहा है। सेम ऐसे ही हम हमारा ELL। ओके, इसे क्या स्पीक करेंगे? L। तो यहाँ देखो B ऐड किया, तो BELL, बेल। स्पीक करो, BELL, बेल, L। ओके, WELL, वेल, WELL, वेल। TELL, टेल, HELL, हेल। आ रहा है ना साउंड? पीछे वाला हमारा साउंड सेम आ रहा है, ओनली हमने क्या किया? लेटर्स ज्वाइन किए। लेटर्स ज्वाइन करने पे हमारे कितने सारे वर्ड्स बन गए? 1 2 3 4, कितने सारे वर्ड्स बन गए। और भी बन सकते हैं, पर मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल आपको समझाए हैं। ठीक है, बेल। स्पीक अगेन, BELL, बेल। WELL, वेल। TELL, टेल। HELL, हेल। ओके, सेम ऐसे ही अब हमारा EAT, इट। स्पीक कैसे करेंगे हम इसे? इट। तो इसमें 1 लेटर ज्वाइन करेंगे, H ज्वाइन किया, तो क्या वर्ड बना? HEAT, हीट। स्पीक, HEAT, हीट। क्या वर्ड्स बना हमारा? हीट। सेकेंड M ज्वाइन किया हमने लेटर, तो क्या वर्ड बनेगा? MEAT, मीट। स्पीक, MEAT, मीट। ओके, थर्ड B ज्वाइन किया, तो BEAT, बीट। क्या वर्ड्स बन गया? बीट, मीट, हीट। सेम ऐसे ही NEAT, नीट, वर्ड्स बने हमारे। तो हम स्पीक करें अगेन, EEE, तो JEEP, जीप। WWK, वीक। MWK, मीक। SWD, सीड। सेकेंड ELL, BELL, बेल। WELL, वेल। TELL, टेल। HELL, हेल। थर्ड है EAT, एट, तो HEAT, हेट। MEAT, मीट। BEAT, बीट। NEAT, नीट। आपको ऐसे ही और भी वर्ड्स बनाने और स्पीक करने हैं।